पहाड़ों के दरमियान एक पुरसुकून वादी वाक़ थी। वो कोई आम वादी नहीं थी, बल्कि जन्नात की वादी, जहां हवा खुशबू से महकती और चांदनी दरख्तों की शाखों पर उतरती थी। इस वादी में दो नन्हे जिनजादे रहते थे जो बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों निहायत खूबसूरत, नेक दिल और शफ़ाफ रूहों वाले थे। उनके घर एक दूसरे के करीब थे और उनकी दोस्ती इतनी गहरी थी कि पूरा गांव उन्हें एक दूसरे का साया कहता था। सुबह होते ही दोनों नदी के किनारे जा बैठते, पानी में फूल बहाते, तितलियों का पीछा करते और शाम ढले चांद को देखते हुए अपने ख्वाब सुनाया करते। नूर अक्सर नदी के पत्थरों से किले बनाती और रेहान लकड़ी के छोटे सिपाही लाकर रख देता। नूर मुस्कुरा कर कहती, अब मेरा किला महफूज है, शुक्रिया रेहान। रेहान हमेशा हंसता हुआ जवाब देता, मैं तुम्हारा मुहाफिज होना, जब तक सांस है तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। वक्त गुजरता गया, वो दोनों बड़े होने लगे। उनकी हंसी अब कुछ नर्म और गहरी हो गई थी। खेलने के बजाय अब वो अक्सर खामोश बैठे रहते, नदी के पानी में अपने अक्स को देखते और दिल के अंदर कुछ नया सा एहसास जागता। रेहान जब पहरा देने जाता तो नूर चुपके से उसके लिए नीली चांदनी के फूल रख देती, और जब नूर झील पर गाने जाती तो रेहान छुपकर सुनता रहता, जैसे हर लफ्ज उसके दिल पर उतर रहा हो। दोनों की दोस्ती अब खामोश मोहब्बत में बदल चुकी थी, ऐसी मोहब्बत जिसे किसी इकरार की जरूरत नहीं थी, जो सिर्फ निगाहों से कही जाती थी और दिलों में बस जाती थी। वक्त जन्नत की वादी में भी थम नहीं सकता। दिन महीनों में और महीने बरसों में बदल गए। वो नन्हे जिनजाद बच्चे नूर और रेहान अब जवान हो चुके थे। नूर अब वादी की सबसे हसीन लड़की कहलाती थी। उसकी आंखों में चांदनी की झलक थी और उसके लबों पर हमेशा एक नर्म मुस्कुराहट। जब वो बोलती तो लगता जैसे फूलों की पत्तियों से हवा गुजरती हो। रेहान भी अब वादी के मुहाफिजों में शामिल था। उसकी कामत बुलंद, चेहरा संजीदा मगर आंखें मेहरबान थीं। कहते हैं उसके बाजुओं में बिजली की ताकत थी, मगर दिल में नूर की नरमी। दोनों के घर अब भी करीब थे, मगर अब इनके दिल एक दूसरे के और भी करीब हो चुके थे। अक्सर शाम को जब आसमान पर हल्की सुनहरी रोशनी फैलती, रेहान चुपके से नूर के घर के बाहर आता, जहां वो चांदनी के नीचे गाना गाती। उसकी आवाज इतनी शफ़ाफ होती कि पानी की लहरें भी सुनने के लिए रुक जातीं। रेहान दूर से सुनता रहता और दिल में दुआ करता, काश ये लम्हा कभी खत्म न हो। नूर को भी पता था कि वो पास है, मगर वो खामोश रहती, जैसे दोनों के दरमियान कोई अनदेखी डोर बंधी हो। वादी के बुजुर्ग अक्सर कहा करते थे, मोहब्बत रोशनी है, मगर रोशनी जितना चमकेगी साया उतना गहरा होगा। ये बात उस वक्त किसी को समझ नहीं आती थी, मगर तकदीर ने इन अल्फाज को सच करना था। एक रात जब चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था, नूर नदी के किनारे अकेली बैठी थी। हवा में हल्की ठंडक थी और पानी के अंदर चांद की झलक नाच रही थी। वो पत्थरों से खेलते खेलते अपने बचपन की बातों में खो गई। रेहान की हंसी, उसके वादे, उसकी वो शरारतें सब याद आने लगीं। उसी लम्हा हवा रुक गई, जैसे वादी सांस रोक चुकी हो। पानी साकित हो गया और नदी के पार एक साया उभरा, लंबा, सियाह और ताकतवर। नूर चौंकी, कौन है वहाँ? कोई जवाब नहीं आया, बस एक गहरी भारी सांसों की आवाज गूंजी। फिर अचानक दरख्तों के पीछे से एक देव नमूदार हुआ। उसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं और उसके इर्द गिर्द सियाह धुआं लिपट रहा था। ये क्या है? नूर पीछे हटी, दिल तेजी से धड़कने लगा। देव ने मुस्कुराकर कहा, तो ये है वो चांद की बेटी जिसके गाने पर वादी झूमती है। नूर की आवाज कांप गई, तुम कौन हो? यहाँ क्यों आए हो? देव की हंसी खौफनाक थी। मैं हूँ ज़ारून, अंधेरों का राजा। मैं तुम्हें चाहता हूँ नूर, तुम मेरी होगी, सिर्फ मेरी। नूर के कदम लड़खड़ा गए। कभी नहीं, तुम अंधेरा हो और मैं रोशनी की बेटी हूँ। ज़ारून ने गुस्से से जमीन पर मुक्का मारा। पहाड़ लर्ज़ उठे, नदी की
लहरें बिफर गईं। रोशनी हो या नहीं, मैं जो चाहता हूँ वो हासिल कर लेता हूँ। इससे पहले कि नूर कुछ समझ पाती, सियाह धुएं की दीवार ने उसे घेर लिया। वो चीखी, रेहान, मगर आवाज गूंज में दब गई। वादी की रोशनी बुझ गई और नूर गायब हो गई, ज़ारून के साथ अंधेरों की गार की तरफ। जब रेहान को खबर मिली, वो नदी के किनारे दौड़ा आया। नूर की चादर पानी पर तैर रही थी। उसने उसे उठाया, सीने से लगाया और आसमान की तरफ देखा। मैं आ रहा हूँ नूर, जब तक सांस है तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। बादल गरजे, बिजली चमकी और वादी के सब मुहाफिज जान गए, रेहान जंग के लिए निकल चुका है। रात की खामोशी में बिजली की चमक गुम हो चुकी थी। वादी के तमाम चिराग बुझ गए थे और हर जी रूह इस वाक़े से लर्ज़ रहा था। रेहान पहाड़ी के दहाने पर खड़ा था। उसकी मुट्ठी में नूर की चादर दबी हुई थी, वही चादर जो चांदनी से बुनी गई थी, जो कभी खुशबू देती थी मगर अब उसमें अंधेरे की बू थी। रेहान की आंखों में नीली रोशनी भड़क उठी। नूर, अगर आसमान भी मेरे रास्ते में आया तो मैं उसे चीर दूंगा। वो पहाड़ों के बीच चल पड़ा। हवा तेज थी, पत्थर चमक रहे थे और कहीं दूर से जिन्नाती तूफान की गर्ज सुनाई देती थी। वादी के दरवाजे पर एक पुराना जिन बैठा था, सफेद बाल, जली हुई आंखें और हाथ में लकड़ी का असा। रेहान रुका। बाबा, क्या आपने नूर को देखा है? देव ज़ारून ने उसे अगवा कर लिया है। बूढ़े जिन ने आहिस्ता से सर उठाया। ज़ारून, वो नाम जो कभी मिट नहीं सका। इसने फिर किसी रोशनी को छुआ है। रेहान ने मुट्ठी भींच ली। मैं उसे वापस लाऊंगा, चाहे अपनी जान दे दूं। बूढ़े जिन ने असा जमीन में गाड़ा और पत्थरों से नीला धुआं उठने लगा। तुम मुहाफिज हो, मगर मुहाफिज होना आसान नहीं। अंधेरों की वादी में दाखिल होने वाला या तो रोशनी लेकर आता है या खुद अंधेरा बन जाता है। रेहान खामोश रहा। बूढ़े जिन ने अपनी हथेली पर चमकती नीली राख रखी। ये आज़र की राख है, ये तुम्हें अंधेरे से लड़ने की ताकत देगी, मगर याद रखना। रेहान ने सर झुकाया। मेरा दिल सिर्फ नूर के लिए धड़कता है। मैं उसे बचाने जा रहा हूँ, ना कि खुद को साबित करने। बूढ़े जिन की आंखों में चमक आई। फिर जाओ रोशनी के सिपाही, जहाँ साया गहरा हो वहाँ तुम्हारा इम्तिहान शुरू होगा। रेहान ने चादर लपेटी और अंधेरे की सिमत बढ़ गया। नूर एक गार के अंदर जागी। हवा भारी थी, दीवारों पर स्याह शोले जल रहे थे। जंजीरें उसके हाथों में थीं और जमीन पर नीला जादुई दायरा बना हुआ था। उसने इर्द गिर्द देखा, सब कुछ अंधेरे से भरा था, मगर दूर एक तख्त पर ज़ारून बैठा था। पत्थरों का ताज, अंगारों जैसी आंखें और उसके लबों पर मुस्कुराहट। जाग गई चांदनी की बेटी? नूर ने नफरत से देखा। मुझे छोड़ दो, तुम्हें क्या चाहिए? ज़ारून आहिस्ता से उठा और उसके करीब आया। तुम्हारी आवाज, तुम्हारी रोशनी, सब कुछ जिसे तुमने अता समझा, वो मेरी जरूरत है। मैं तुम्हारी चमक से अपना अंधेरा मुकम्मल करना चाहता हूँ। नूर ने मजबूत लहजे में कहा, मेरी रोशनी तुम्हें कभी नहीं मिल सकती। वो मोहब्बत से जन्म लेती है, लालच से नहीं। ज़ारून लम्हा भर के लिए रुका, फिर मुस्कुरा उठा। मोहब्बत? हाँ, मोहब्बत तो कमजोरों का जादू है। वो चीखी, रेहान! ज़ारून की आंखों में चमक दौड़ गई। रेहान, वो मुहाफिज, वो अब अंधेरों की सरहद में कदम रख चुका है। वो जिंदा यहाँ नहीं पहुँच पाएगा। रेहान अब अंधेरों के इलाके में दाखिल हो चुका था। हर तरफ स्याह धुंध थी। दरख्तों की जड़ें जहर की तरह जमीन से उबल रही थीं। वो हर कदम पर कुछ महसूस करता, जैसे कोई साया उसे देख रहा हो। फिर अचानक धुंध से एक औरत नमूदार हुई। लंबे बाल, सुनहरी आंखें और चांदनी के रंग का लिबास। रेहान, उसने कहा, मैं नूर हूँ, देखो मैं जिंदा हूँ। रेहान चौंक गया। नूर, क्या तुम वाकई? औरत मुस्कुराई। हाँ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। चलो यहाँ से चलते हैं। रेहान ने कदम आगे बढ़ाया, मगर अगले ही लम्हे नीली राख उसके हाथ में जल उठी। बूढ़े जिन की आवाज गूंजी, जहाँ दिल कमजोर पड़े वहाँ अंधेरा शक्ल बदल लेता है। रेहान पीछे हटा। तुम नूर नहीं हो। औरत की मुस्कुराहट भयानक हो गई।
कितनी जल्दी पहचान लिया तुमने। और अगले ही लम्हे वो धुएं में बदल गई। रेहान के सामने एक और साया उभरा। रेहान ने नेजा उठाया। उसकी आंखों में नीला जादू दहसने लगा। मैं मुहाफिज नहीं, मोहब्बत का सिपाही हूँ, और मोहब्बत हर अंधेरे से बड़ी है। बिजली गरजी, जमीन लर्जी, और अंधेरों के बीच एक नई जंग का आगाज हुआ। जमीन दहल उठी, देव नमूदार हुआ, स्याह धुएं और बिजली के गरज के साथ। उसकी आंखों में लाल आग थी। नादान लड़के, वो गर्राया, तुम नहीं जानते, मैं सदियों से कायम हूँ, कोई मुझे शिकस्त नहीं दे सकता। रेहान ने कदम आगे बढ़ाया, और मैं मोहब्बत के लिए लड़ रहा हूँ, मोहब्बत सदियों को बदल देती है। देव ने एक आग का दायरा फेंका, मगर नूर के दिल से निकली दुआ रोशनी बनकर रेहान तक पहुंची। वो रोशनी उसके गिर्द ढाल बन गई। रेहान ने छलांग लगाई, तलवार सीधी देव के सीने में उतर गई। देव चीखा, जमीन फट गई और उसका वजूद धुएं में तहलील हो गया। कला लरसने लगा, जंजीरें टूट गईं, नूर आजाद हो गई। वो भागती हुई बाहर आई, रेहान को जख्मी मगर जिंदा देखकर रो दी। रेहान, वो ठीक हो ना? रेहान मुस्कुराया, तुम्हें लगा मैं तुम्हें यूं ही छोड़ दूंगा? नूर उसके गले लग गई और पहली बार वादी में सुकून छा गया। इसके बाद जिन्नात की वादी में कई दिन खुशी के गीत गूंजते रहे। पहाड़ों पर चमकदार फूल खिलने लगे और चांदनी रातों में सितारे जैसे उन दोनों के लिए रक्स करते। कुछ दिन बाद नूर और रेहान की शादी हुई। चांदनी झील के किनारे पूरी वादी जगमगा उठी। परियां, जिन्नात और हवा के देव सब शरीक हुए। नूर ने नीले फूलों का ताज पहना। रेहान ने अपने नेज़े की जगह नूर का हाथ थामा। मैं तुम्हें हमेशा संभाल कर रखूंगा नूर, रेहान ने कहा। नूर मुस्कुराई, और मैं तुम्हें हर दुआ में पुकारूंगी रेहान। चांद आसमान पर पूरा था, रोशनी झील पर नाच रही थी, और कहा जाता है जब भी चांदनी झील पर नीली चमक उतरती है, वो नूर और रेहान की मुस्कुराहट है। दो रूहें, दो दिल जो आखिरकार मोहब्बत के बंधन में हमेशा के लिए जुड़ गए।